देख लीजिए वर्कशॉप में अब काम होगा। सर के द्वारा सबको सामान वितरण किया जा रहा है और उसके बाद वर्कशॉप ले जाएगा और अपना ट्रेड वाइज जिसका जो ट्रेड है काम होगा। इसमें सबको एक चाबी दिया जाएगा जो कि अपना टूल्स सामान रखने के लिए। ये हुआ हेलमेट। प्लम्बर का सामान। लाल बाबू बेल बजाइए तो। ओवन का भी काम है यहाँ। वेल्डर का सामान।